देखो दोस्तों, इधर से भी गाड़ी आ रही है, इधर से भी गाड़ी जा रही है। देखो, पर यहाँ गाड़ी यार रुक रही है यार, यहाँ जा ही नहीं पा रही है। देखो ये खींच ही नहीं पा रही है भाई यार, ये गाड़ी चल ही नहीं पा रही है यार। यार क्या हो गया यार, मुझे तो डर लग रहा है क्या हो गया भाई साहब। देखो यार, ये ट्रक तो क्या ले जा रही है यार, इतने पजल्स ले जा रही है यार, फिर भी ये क्यों नहीं जा पा रही है भाई। अरे देखो यार, इसका पजल्स तो गिर रहे हैं भाई। देखो देखो, पजल्स गिर गए भाई साहब, पजल्स गिर गए। ओ माय गॉड, देखो रास्ते पे पजल्स गिर गए भाई साहब। देखो पूरा क्या है भाई, यहाँ कोई भूत वूत होगा यार, मुझे तो डर लग रहा है। देखो ये गाड़ी को भी खींच रहा है भाई साहब, मुझे तो डर लग रहा है। देखो पजल्स को खींच रहा है। अरे भाई साहब ये क्या है यार, जल्दी जल्दी जेसीबी को बुलाओ भाई साहब, जेसीबी को बुलाओ यार, मैं जेसीबी लेके आ रहा हूँ, ठीक है। अरे भाई साहब जेसीबी भाई आ जाओ यार, जेसीबी आ गए। देखो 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 जेसीबी भाई, यहाँ कुछ है भाई यार, देखो कुछ दिख रहा है यार, कोई भूत वूत तो नहीं है, मुझे डर लग रहा है भाई साहब। देखो चलो अब जेसीबी का बूम नीचे करते हैं, ठीक है। अब खुदाई करते हैं, चलो भाई साहब खुदाई करते हैं यार, कुछ तो मिलेगा यहाँ। अरे यार ये क्या है भाई, कुछ है इसलिए हमारे, देखो हमारी ट्रक से गिरा दिया यार, ये ट्रक आगे जा ही नहीं पा रहा था, इधर से गाड़ी रुक गए भाई साहब। ये क्या था यार, देखो अरे भाई साहब यहाँ तो भूतिनी रानी है भाई, ये तो भूत रानी। अरे यार इसको तो सुई लगाना पड़ेगा, इसको तो ठीक करना पड़ेगा भाई यार। देखो पता है इनको, अरे भाई इसका टोपी भी है भाई साहब। देखो यार भूतिनी रानी को देखो, मुझे तो डर लग रहा है, छूने में भी डर लग रहा है भाई, छू की ना छू। अरे भाई साहब यार देखो भाई, मैं तो डर गया यार। यार ये देखो भाई, ये तो भूतिनी रानी, इनकी आंख देखो, देखो यार इसका टोपी भी है भाई साहब। जैसी भाई तुम पीछे आ जाओ, नहीं तो ये तुम भी कुछ करेगी भाई, कुछ करेगी। इसको कुछ करना पड़ेगा भाई साहब, इसको सुई लगाएंगे। रुको आज इसको मेरे पास जादुई पानी है, उस पानी से इसको सुई लगाएंगे तो ठीक हो जाएगी। चलो भाई मैं आज सुई लगाता हूँ इनको, ठीक है। इसको आज ऐसे भी करके सुई लगाना है। अरे भाई साहब नहीं तो बिल्कुल गड़बड़ हो जाए। देखो मैंने सुई ले ली, सिरिंज देखो, ये सिरिंज में आज हम क्या करेंगे कि इसको भूतिनी रानी को सुई लगाएंगे, ठीक है। यहाँ देखो ये जादुई पानी है, पता है भाई, ये जादुई पानी में अब जादुई पानी निकालूंगा, ठीक है भाई साहब। जादुई पानी निकाल के इसको जैसे भी करके आज सुई लगाना ही पड़ेगा, नहीं तो ये भूतिनी रानी हमसे परेशान करते रहेगी, पता है भैया। यार रखो इसको, यहाँ रखो, उसके बाद यहाँ से खींचो, इसको खींचे। अरे देखो भाई साहब यार जादुई पानी आ ही नहीं रहा यार भाई, ये भूतिनी कुछ तो नहीं कर रही है। अरे यार भाई साहब मुझे तो डर लग रहा है, रुको इसको पानी खींचो यार। ओह माय गॉड, देखो भाई साहब मैंने पानी ले ली। अब ये सुई में जाके देखो देखो देखो, अब मैं भूतिनी रानी को सुई लगाने जा रहा हूँ, ठीक है। भूतिनी रानी तुझे सुई लगाना पड़ेगा। देखो भूतिनी रानी को मैंने सुई लगा दिया भाई साहब। देखो देखो देखो, भूतिनी रानी को मैंने सिरिंज लगा दिया, अब भूतिनी रानी ठीक हो जाएगी, ठीक है। अरे यार देखो, अब भूतिनी रानी को हम क्या करना है, भूतिनी रानी को टोपी पहनाना देना पड़ेगा, ठीक है। भूतिनी रानी अब तुम ठीक हो जाएगा, अब तुम्हें गुड़िया रानी बनाएंगे, ठीक है। अब भूतिनी रानी को देखो देखो दोस्तों, देखो बच्चों, भूतिनी रानी अब ठीक हो गई। देखो ये तो जादुई पानी है, ये जादुई पानी से सब कुछ ठीक हो जाता है। कोई किसी को कुछ हो गया तो ये जादुई पानी यूज करते हैं। चलो बच्चों, आज के लिए पता चला आपको, कुछ भी हो जाए जादुई पानी निकाल के भूत को लगा देना चाहिए। देखो सिरिंज, अब मैं सिरिंज को बंद कर देता हूँ, ठीक है। अब ये कहाँ गया यार इसका ढक्कन, ये पानी का ढक्कन तो गाड़ी के ऊपर है। चलो इसको भी बंद कर देते हैं, चलो भैया।